नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि शर्मा और आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल आयुर्ज्ञान विद रवि शर्मा में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको सीतोपलादी चूर्ण को बनाने की विधि बताएंगे, जिसे आप आसानी से अपने घर में बना सकते हैं और आप पाएंगे अपने हाथों से बना शुद्ध और विश्वसनीय सीतोपलादी चूर्ण। दोस्तों, और इस चूर्ण के फायदे और उपयोग भी हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। वैसे हमने सीतोपलादी चूर्ण पर पूर्व में भी एक वीडियो बना चुके हैं, जिसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, उसे भी आप देख सकते हैं। दोस्तों, यदि आप हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल आयुर्ज्ञान विद रवि शर्मा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन की बटन भी प्रेस करें, जिससे आपको विभिन्न स्वास्थ्य संबंधी जानकारी मिलती रहे और आप स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकें। दोस्तों, सीतोपलादी चूर्ण का वर्णन भेषज रत्नावली, चरक संहिता, शार्ङ्गधर संहिता इत्यादि आयुर्वेदिक ग्रंथों में मिलता है। दोस्तों, सीतोपलादी चूर्ण बनाने के लिए हमें मात्र 5 वस्तुओं की आवश्यकता होगी, जिनके नाम हैं दालचीनी, छोटी इलायची, पीपली, वंशलोचन और मिश्री। ये सभी वस्तुएं आपको पंसारी की दुकान पर बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी। दोस्तों, सीतोपलादी चूर्ण बनाने में अभी बताई गई वस्तुओं की मात्रा दुगुना होते हुए लेना पड़ता है, जो कि इस प्रकार है। तो दवाओं में क्रमशः दालचीनी 10 ग्राम, छोटी इलायची 20 ग्राम, पीपली 40 ग्राम, वंशलोचन 80 ग्राम और आखिरी में मिश्री 160 ग्राम। तो दोस्तों, आपने देखा कि वस्तुएं किस प्रकार दुगनी मात्रा में ली गई हैं। इन सभी वस्तुओं को कूट पीसकर चूर्ण बनाकर मिलाकर रख लेना है और बस सीतोपलादी चूर्ण तैयार है। दोस्तों, इस चूर्ण के सेवन की मात्रा 3 से 5 ग्राम शहद के साथ सुबह शाम चाटने की है। अब हम आपको इस सीतोपलादी चूर्ण के फायदे बताने जा रहे हैं। दोस्तों, इस चूर्ण के सेवन से श्वास, खांसी, क्षय, हाथ पैरों की जलन, अग्निमांद्य, पसली के दर्द, ज्वर, भोजन में अरुचि आदि में यह चूर्ण काफ़ी लाभप्रद होता है। यह चूर्ण बढ़े हुए पित्त को शांत करता है, कफ को ढीला करता है, भोजन में रुचि पैदा करता है, जठराग्नि को तेज करता है और पाचक रसों को उत्तेजित कर भोजन को बहुत ही शीघ्र पचाता है। दोस्तों, जब शरीर में पित्त की वृद्धि हो जाती है, कफ सूखकर छाती में बैठ जाता है, प्यास ज़्यादा लगती हो, हाथ पैरों और शरीर में जलन होती हो, थोड़ा थोड़ा बुखार भी रहता हो और उसके उपरांत शरीर निर्बल हो गया हो, दुर्बल, कमज़ोर, कांतिहीन हो गया हो, तब इस चूर्ण के सेवन से काफ़ी फायदा मिलता है। बिगड़े हुए जुकाम में भी इस चूर्ण का उपयोग किया जाता है। अधिक ठंड लगने या अत्यधिक ठंडे जल पीने से जब जुकाम हो गया हो, तब यह चूर्ण भी काफ़ी लाभ पहुंचाता है। दोस्तों, इस चूर्ण के सेवन के समय सावधानी के तौर पर हम यहाँ बताना चाहेंगे कि इस चूर्ण में मिश्री अधिक मिले होने के कारण इस चूर्ण को मधुमेह के यानी शुगर के पेशेंट को नहीं लेना है। तो दोस्तों, ये था सीतोपलादी चूर्ण को घर पर बनाने का आसान तरीका, विधि और उसके फ़ायदे। आशा करते हैं आज का यह वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि आपको मित्रों हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने मित्रों के बीच में शेयर भी करें और हमारे YouTube चैनल आयुर्ज्ञान विद रवि शर्मा को भी प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय माता दी।